ये सर आप हैं कहाँ से? सर मेरा नाम राजेश रोई है, मैं उत्तराखंड देहरादून से हूँ। देहरादून से हैं? हाँ जी। तो ये बताइए आप हमारी वीडियो देख के आई या क्या? मैं आपकी वीडियो देखी, मेरे एक बहुत अच्छे साथी हैं नरेश जी, उन्होंने मुझे भेजा है और उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने मुझे आपके पास भेजा। अच्छा अच्छा। और मुझे अब बहुत आराम है और मैं करीब 10 से 12 साल से मैं परेशान था जी जी, जो उठ बैठ नहीं पा रहा था जी। और मेरा काम ड्राइवरी का है तो मुझे बैठने की जरूरत पड़ती थी। और अब मैं बिल्कुल इतना फिट हूँ कि आराम से मैं बैठ रहा हूँ। मैंने 5 सीटिंग ली हैं और मैं काफी आराम महसूस कर रहा हूँ, बहुत ज्यादा। अच्छा, बैठ के हाँ, मैं बहुत ऐसे बैठ सकता हूँ मैं। और पहले मैं नहीं बस ऐसे हो पाता था और बस मैं जूते भी नहीं पहन पाता था अपने पास। और अब मैं अपनी तरफ से बिल्कुल फिट हूँ, बिल्कुल फिट हूँ मैं हर तरीके से। हाँ ठीक है, अब मैं बिल्कुल हर तरीके से मैं बिल्कुल फिट हूँ। और मैं ये चाहूंगा कि अगर किसी को कमर की कोई दिक्कत है या पैर की तो वो बिल्कुल ट्रीटमेंट ले, निश्चिंत हो। या इनकी शोल्डर कितने खराब हो रहे हैं? हाँ, कंधे ये अब जो मेरा बिल्कुल हर तरह से मैं कंधे ठीक है, फिट हूँ, गर्दन कंधे सब ठीक है, हर तरीके से फिट हूँ। अच्छा ये बताइए जी, आपके ये पति हैं? हाँ जी। हाँ, तो ये आपके हस्बैंड खुश हैं तो आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा तो नहीं अपने मन से ही कहा है? नहीं मुझे इनका काम मुझे करना पड़ रहा था। अच्छा, अब ये तुम्हारा काम ये करेगा, अब ये रोटी बना करेंगे, तुम्हारा काम ये करेंगे, गाड़ी चला कर रोटी बनवा करेंगे। ये खूब खुश रहना, बढ़िया रहना और एक्सरसाइज करते रहना। बिल्कुल। और जो तुम्हारा मन करे वो करना, उठना बैठना कूदना सब काम करना, ठीक है? पूरी छूट है आपको, ठीक है। और एक चीज और मैं कह रहा हूँ, जो लोग यहाँ के लोग एक तो बहकाते हैं लोग बाग, तो नहीं देखिए, कोई तो कुछ भी कह सकता है, सबकी अपनी वो है कि किसकी समझ क्या है। मेरी समझ ये है कि कोई जिसको दिक्कत है वो आए, एक बार आकर जरूर देखे। और तुम तो भेजने वाले का धन्यवाद। मैं तो बहुत बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ जिन्होंने मुझे भेजा है। नरेश जी हैं और वो बाहर विदेश रहते हैं और कई बार उन्होंने आपको कॉल किया जब मैं उनसे यहाँ आ पाया हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद उनका भी। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ठीक है। आप खुश हैं? बहुत। हाँ जी। तो आप और क्या कहेंगे महिला से, जैसे उनसे और क्या कहेंगे? जिसे कोई दिक्कत है आओ यहाँ से, इलाज बहुत अच्छा। ऑपरेशन न कराएं। हाँ, ऑपरेशन ना कराएं।